हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। अभी चारा काट कर ट्रैक्टर पर रख दिया। खेत आए थे चारा लेने, 2 दिन का यहाँ से काटा है। और धुंध देखो, आज भी धुंध है। करीब 12 बज रहे हैं दोपहर के। और देखो क्या हाल है। बारिश का मौसम है। कल बारिश भी आई थी थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की। और शहर जाना अब घर पे जाके। तो मिलते हैं जी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।